الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين إلى آخر الآية. واجب الاحترام بزرگوں ملت اسلامی کے نوجوان ساتھیوں آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باذن اللہ آج کا ہمارا موضوع پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک. ایک طویل آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت فرمائی جس میں اللہ سبحانہ وتعالی بہت ہی اہم چیزوں کی طرف اشارہ فرمائے. مختصر طریقے سے ان چیزوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں. سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَاعْبُدُ اللَّهَ، اللہ کی عبادت کرو. کوئی بھی عبادت، کوئی بھی کام توحید کے بغیر مقبول نہیں ہے. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اور اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک مت کرو. اگر آدمی نے شرک کیا، اس کا کیا ہوا عمل کتنا ہی عظیم کیوں نہ ہو، وہ اکارت جائے گا، بیکار جائے. اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا، دین اسلام دین احسان ہے، ہر ایک کے ساتھ احسان کا معاملہ اسلام چاہتا ہے. چنانچہ اللہ کے ساتھ بھی احسان ہے، نبی کے ساتھ بھی احسان ہے، والدین کے ساتھ بھی احسان ہے، رشتہ داروں کے ساتھ بھی احسان ہے، پڑوسی کے ساتھ بھی احسان ہے، یتیم کے ساتھ بھی احسان ہے، مسکین کے ساتھ بھی احسان ہے، اور جو ہمارا بازو میں رہنے والا ساتھی ہے اس کے ساتھ بھی احسان ہے، اور اسی طریقے سے مسافر کے ساتھ احسان ہے، اور ہمارے نیچے کام کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی احسان ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں ان سارے لوگوں کو شامل کر دیا، ان سارے لوگوں کو شامل کیا اور کہا کہ احسان کا معاملہ ہر ایک سے ہونا چاہیے. احسان کا معاملہ ہر ایک سے ہونا چاہیے، والدین سے بھی ہونا چاہیے، رشتہ داروں سے بھی ہونا چاہیے، پڑوسیوں سے بھی ہونا چاہیے، یتیموں سے بھی ہونا چاہیے، مسکینوں سے بھی ہونا چاہیے، بازو میں رہنے والے ساتھیوں سے بھی ہونا چاہیے، مسافروں سے بھی ہونا چاہیے، اور ہمارے نیچے کام کرنے والے جو عاملین ہیں ان سے بھی جو ہے احسان کا معاملہ ہونا چاہیے. چنانچہ معزز سامعین، دین اسلام عقیدہ اور شریعت ہے. عقیدہ کیا ہے؟ وَاعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، یہ عقیدہ ہے. اللہ کے ساتھ کسی اور کو ہمیں شریک نہیں کرنا ہے، اور ایک اللہ کی عبادت کرنا ہے. شریعت کیا ہے؟ جس میں عبادات بھی ہیں، جس میں معاملات بھی ہیں، جس میں دیگر کئی چیزیں آتی ہیں. اب ہم انشاءاللہ سب سے پہلے جانتے ہیں کہ پڑوسی کس کو کہتے ہیں. ابن العربی نے کہا الجار هو الذي يجاورك ببيته، پڑوسی وہ ہے جو اپنے گھر کے ذریعے تمہارے بازو میں رہتا ہے، اپنے گھر کے ذریعے تمہارے بازو میں رہتا ہے. اگر آپ بیٹھے ہیں آپ کے بازو میں تو یہ پڑوسی نہیں ہوں گے، یہ کیا ہوں گے کہ آپ کے بازو میں بیٹھے ہوئے ساتھی ہوں گے. ہم سفر ہو سکتے ہیں، ہم مشرب ہو سکتے ہیں، یا ایک ہی آفس میں کام کرنے والے ساتھی ہو سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن کیا ہے جو گھر ہمارے پاس ہے تو وہی جو ہے ہمارا پڑوسی ہے. پڑوسی کی جو اقسام ہیں، چار اقسام ہیں پڑوسیوں کی. اس میں سے پہلی جو قسم ہے مشرک پڑوسی، اس پر کیا حق ہوگا؟ پڑوسی کا، صرف پڑوسی کا حق ہوگا. اور دوسری جو قسم ہے مسلم پڑوسی، اس پر پڑوسی کا بھی حق ہوگا اور اسلام کا بھی حق ہوگا. تیسرا پڑوسی وہ جو قریبی رشتہ دار ہے، اس پر پڑوسی ہونے کا حق بھی ہوگا، اسلام کا حق بھی ہوگا، مسلم ہونے کا حق بھی ہوگا، اور ساتھ میں رشتہ دار ہونے کا حق بھی ہوگا. اور اسی طریقے سے معزز سامعین، اور یہ تین قسم اس میں بیان کیے ہیں. تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ، جو بھی اللہ میں اور یوم آخرت میں ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف
ना दे। दूसरे मौके पर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन। तीन मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि वो मोमिन हो ही नहीं सकता, वो मोमिन हो ही नहीं सकता, वो मोमिन हो ही नहीं सकता। सहाबा ने बड़े ताज्जुब से कहा रसूलल्लाह ये कौन सा शख्स है जिसके ताल्लुक से आप इतने बार फरमा रहे हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लज़ी ला यअमनु जारहु बवाइक़, ये वो आदमी है जिसके हरकतों से उसका पड़ोसी महफूज नहीं है, जिसके शरारतों से उसका पड़ोसी महफूज नहीं है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम पड़ोसी के ताल्लुक से बराबर मुझे वसीयत फरमा रहे थे, यहाँ तक कि मैं गुमान करने लगा कि कहीं वो पड़ोसी को मेरा वारिस ना बना दे, पड़ोसी को मेरा वारिस ना बना दे, नहीं पड़ोसी का इतना हक हम पर होता है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि तुम में से जो अल्लाह में और यौम आखिरत में ईमान रखता है उसको चाहिए फल यहसिन इला जारी के अपने पड़ोसी के साथ एहसान का मामला फरमाए, एहसान का मामला फरमाए। चुनांचे हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं पड़ोसी के साथ एहसान का मामला क्या है? तो उन्होंने कहा पड़ोसी के साथ एहसान का मामला ये नहीं कि तुम उसको तकलीफ मत दो, ये भी है उसमें, सिर्फ यही नहीं बल्कि अगर पड़ोसी तकलीफ देता है तुम उस पर सब्र करो, अगर पड़ोसी तुम्हें तकलीफ देता है तो उस पर सब्र करो। इसी तरीके से फकीह समरकंदी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि पड़ोसी के साथ हुस्न मामला जो है चार किस्म का होता है, कितने किस्म का होता है? चार किस्म का होता है। पहली किस्म क्या है कि आपके पास जो भी चीज़ उसके फ़ायदे की हो सकती है, उसके काम की हो सकती है, उसको देकर उसको उसका उसकी हिम्मत अफजाई करो, यानी ज़रूरत पेश आई आप कुछ भी उसको दे सकते हो। दूसरा जो हक है वो ये है कि उसके पास जो चीज़ है उसकी ख्वाहिश तुम्हें नहीं होनी चाहिए, उसके पास जो चीज़ है उसकी ख्वाहिश तुम्हें नहीं होनी चाहिए। तीसरी जो चीज़ उन्होंने फरमाई कि उसको कोई भी चीज़ तकलीफ़ पहुंचाती है या तकलीफ़ पहुंचाने वाली चीज़ कोई भी आपको नज़र आती है तो उस चीज़ को उससे दूर करना चाहिए। उसके बाद चौथी चीज़ उन्होंने बताया अगर उसके ओर से तुम्हें कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो उसकी तकलीफ़ पर तुम्हें सब्र करना चाहिए। चुनांचे ये है हुस्न जार यानी पड़ोसी के साथ हुस्न सुलूक। चुनांचे माज़ा सामईन कुछ वाक़यात को आप लोगों के हवाले करते हुए मैं आगे बढ़ूंगा। एक शख्स आता है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत करता है कि मेरा पड़ोसी मुझे बहुत तंग करता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जाओ सब्र करो, जाओ सब्र करो। इस तरीके से वो तीन बार आता है फरमाता है कि मैं सब्र कर रहा हूँ, उसके बावजूद जो है वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं चलो इस बार ऐसा करो कि तुम्हारा पूरा सामान गली में लाकर रख दो, पूरा सामान गली में रख रख दो। तो इस तरीके से वो गली में लाकर रख देता है, आने जाने वाले सब पूछते हैं कि क्यों गली में रखकर सामान रख दिया, तो कहता है कि इसकी शरारतों से मैं तंग आ चुका हूँ। इस तरीके से आने जाने वाले सब मलामत करने लगते हैं, बद्दुआ देने लगते हैं, बिल आखिर उसको शर्म आती है और कहता है कि चलो अपना सामान अंदर रखो, आइंदा कभी मैं तुम्हें तकलीफ नहीं दूंगा। चुनांचे माज़ा सामीन एक वाक़िया है। दूसरा जो वाक़िया इसमें बयान किया गया है वो है इब्नुल मुकाफ़ा का वाक़िया है कि उन्होंने अपने पड़ोसी का घर खरीदना चाहा, किसी अपने दोस्त के लिए पड़ोसी का घर खरीदना चाहा। जब उनसे बात हुई तो पड़ोसी ने कहा मैं हरगिज़ नहीं बेचूंगा, मैं हरगिज़ नहीं बेचूंगा, और मामला रफा दफा होगा। लेकिन अरसा गुजरा, उसको कुछ ऐसी मजबूरी आई, वो खुद उनके पास आया और उसने कहा कि मैं मेरा घर बेचना चाहता हूँ, मैं मेरा घर बेचना चाहता। तो उन्होंने कहा कि मुझे ज़रूरत नहीं। उन्होंने कहा इससे पहले खुद आप ही ने जो है मांगा था कि घर खरीदती, कि उस वक्त की बात है, अभी मुझे ज़रूरत नहीं है। तो उस वक्त उन्होंने कहा देखो अब तुम जो बेच रहे हो ये गुर्बत की वजह से बेच रहे हो, यानी तुम पर कर्ज है, कर्ज के बोझ तले दब कर तुम अपना ये प्यारा घर जो है इतना पसंदीदा घर बेच दे रहे हो, ऐसा मत करो, तुम्हारा घर तुम्हारे पास ही रहे, जो तुम्हारा कर्जा है उस कर्जे को मैं अदा कर देता हूँ। देखिए ये पड़ोसी का हक होता है। और इसी तरीके से एक यहूदी के ताल्लुक से आता है कि वो हमेशा हमारे असलाफ में से एक सलफ को जो है वो सताया करता था, बेजार किया करता था, शरारत करता था। लेकिन जब वो बीमार हुआ तो वो उसकी ज़ियारत करने के लिए चले गए, उसकी यादत करने के लिए चले। वो बड़ा ताज्जुब हुआ उसको कि मैं तुम्हें जो है
तकलीफ देता था, तुम्हारे साथ जो है गलत तरीके से पेश आता था, आज तुम मेरी इयादत के लिए आ गए, बीमार कुर्सी के लिए आ गए, क्या तुम्हारा दिन इस चीज़ की तुम्हें दावत देता है? तो उन्होंने कहा मेरा दिन तो इससे भी अच्छी चीज़ की दावत देता है। तो फौरन इतना मुतासिर हुआ कि वो कलिमा पढ़कर मुसलमान हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरीके से अबुल असद अद्दुवली, ये बहुत ही मारूफ जो है नहू के उस्ताद हैं, आपको मालूम है अबुल असद अद्दुवली, ये अपना घर जो है इन्होंने पड़ोसी से तंग आकर बेच दिया, पड़ोसी से तंग आकर बेच दिया। लोगों ने कहा बड़े ताज्जुब से, क्या आपने अपना घर बेच दिया? तो उन्होंने कहा मैंने मेरा घर नहीं बेच दिया, बल्कि मैंने मेरे पड़ोसी को बेच दिया। तो उसी वक्त से ये जो है मकौला भी आम हो गया कि मैंने मेरा घर नहीं बेचा बल्कि पड़ोसी को बेच दिया। और इसी तरीके से अबू जहम अदवी रहमतुल्लाह, ये जो है सईद बिन आस के पड़ोस में रहते थे, तो कोई आए उनके घर खरीदने के लिए, उन्होंने कहा कि देखो मेरा घर तो 1000 दिनार का है, 1000 दिरहम का है, लेकिन सईद बिन आस की जो पड़ोस होने का जो शर्फ मुझे हासिल हुआ है, इसका तुम क्या पे करोगे, इसकी कीमत क्या लगा? उन्होंने कहा इसकी क्या कीमत हो सकती? उन्होंने फिर कीमत नहीं हो सकती, तो आप अपना रास्ता नापो, मुझे जो है उनकी सोहबत पसंद है, उनके पड़ोस में रहना मुझे पसंद है। जब सईद बिन आस को यह बात पहुंचती है तो वह 1000 दिरहम जो है वो खुद उनके घर भेज देते हैं, यानी पड़ोसी का हक देख के किस तरीके से हुआ। इसी तरीके से अब्दुल्लाह बिन मुबारक के ताल्लुक से आता है, अब्दुल्लाह बिन मुबारक के रहमतुल्लाह के पास एक पड़ोसी था जो यहूदी था, उसका घर खरीदने के लोग आए तो उन्होंने कहा कि मेरा घर 1000 दिरहम का है, 1000 दिरहम का है, लेकिन मैं 2000 दिरहम में बेचूंगा। लोगों ने कहा कि 1000 दिरहम का भी नहीं, 2000 दिरहम में हम क्यों लेंगे? तो उन्होंने कहा कि 1000 दिरहम किसके लिए? मेरे घर के। और 1000 दिरहम इसलिए है कि मैं अब्दुल्लाह बिन मुबारक का पड़ोसी हूँ। तो उस वक्त वो तो चले गए, लेकिन जब ये बात अब्दुल्लाह बिन मुबारक को मालूम हुई तो उन्होंने कहा देखो ये तुम्हारे घर की कीमत है, तुम अपने घर को मत बेचना, और इसी तरीके से माज़ समीन, हमें जो बात याद रखनी चाहिए वो ये कि कहीं भी हम रहें या घर लेना चाहें, सबसे पहले अड़ोस पड़ोस को देख लेना बेहद ज़रूरी है। चुनांचे अरबी में एक मकौला है अलजार कबलद्दार, यानी घर से पहले तुम्हें क्या देखना है, पड़ोस अड़ोस पड़ोस लोग कैसे हैं ये देखना बेहद ज़रूरी है। चुनांचे माज़ समीन, आपको मालूम है अगर पड़ोसी अच्छा रहा, उसने अच्छे अखलाक का मालिक रहा, तो वो हर खुशी में आपकी जो है शामिल होगा, और कोई गम लायक होगी, कोई तंगी महसूस होगी, कोई कर्जा अपर होगा, तो हत्तल मकदूर वो क्या करेगा, आपकी मदद करने की कोशिश करेगा, बीमार आप होंगे आपकी बीमारी कुर्सी करेगा, यानी कई किस्म के जो है फ़ायदे होते हैं अच्छे पड़ोसी के। और अच्छे पड़ोसी को छोड़कर कोई भी दूसरी जगह मुंतकिल होना हरगिज़ नहीं चाहता। और अगर समझिए कि बुरा पड़ोसी है, शरीर पड़ोसी है, चाहे घर कितना कीमती क्यों ना हो, उसको जो है कम कीमत पर बेचकर वहां से आदमी निकल जाना चाहता है। चुनांचे माज़ समीन, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हमें याद रख लेनी चाहिए, घाटी बांध कर रख लेनी चाहिए, वो ये है कि अल्लाह और योम आखिरत में जो भी ईमान रखता है उसको चाहिए कि वो अपने पड़ोसी के साथ एहसान का मामला करे। चुनांचे पड़ोस 3 किस्म के मैंने आपके सामने रखे हैं, उसमें से एक पड़ोसी कौन है, जो मुशरिक है, इस पर सिर्फ पड़ोसी का हक है। दूसरा पड़ोसी मुस्लिम है, पड़ोसी और मुस्लिम होने का हक उस पर है। तीसरा पड़ोसी करीबी रिश्तेदार है, इस पर मुस्लिम होने का और पड़ोसी होने का और रिश्तेदार होने का ये हक इस पर बनता है। चुनांचे माज़ समीन, इनके साथ साथ जहाँ कहीं हम रहते हैं, कुवैत में अगर आप लेते हैं, अगर पड़ोस आपके नहीं हैं तो आजू बाजू में रहने वाले तो आपके साथी होते हैं, अगर बस में जा रहे हैं आप तो बाजू में बैठने वाले साथी होते हैं। चुनांचे ये 10 मिनट या आधा घंटे की जो आपकी जर्नी होती है, इसमें आपकी शख्सियत तो उसको मालूम हो जाती है कि एक शख्स कैसा है। चुनांचे हमारा मामला अच्छा उसके साथ होना चाहिए, जिससे वो एक पॉजिटिव मैसेज लेकर जाएगा कि दीन इस्लाम एक अजीम दीन है, एहसान वाला दीन है। अल्लाह सुभान व तआला कहने और सुनने से बढ़कर हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन व जज़ाकुमुल्लाह खैरन व अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। आज का मौजू बिल्कुल अहम है, तो मैं पड़ोसियों के अकसाम मैंने बताया, 3 अकसाम मैंने बताए, वो 3 अकसाम क्या है कौन बताएंगे? पड़ोसियों के 3 अकसाम, 3 किस्म के पड़ोसी होंगे, कौन बताएंगे?
मुशरिक, मुस्लिम और करीबी रिश्तेदार। जज़ाकअल्लाह खैर, माशाअल्लाह, सुभानअल्लाह।